देखिए चाइना हमें कैसे बेवकूफ़ बनाता है। जब इस भाई ने इस गैजेट को देखा कि जिससे सारी टहनियाँ सारे पेड़ आसानी से कट जाते हैं, तो इसने भी एक गरीब किसान की मदद करने की सोची। इसे उसकी हालत देखी नहीं गई, तब उसने भी वह गैजेट ऑर्डर कर लिया। पार्सल सही समय पर पहुंचने के बाद अब बारी थी इसे चेक करने की। सबसे पहले इसकी फिटिंग की गई, फिर उस किसान की मदद करने की बारी आई। असली परीक्षा तो अब है कि यह चाइनीज प्रोडक्ट सही से काम करता है कि नहीं। आइए देखते हैं। उससे पहले एक सर्वे करते हैं। एक तरफ माँ है, दूसरे तरफ पैसा। जो भी लोग अपनी माँ से प्यार करते हैं और पैसे से नहीं, वह इस वीडियो को लाइक करे, चैनल को सब्सक्राइब करे। यह सब करने के बाद शेयर के ऑप्शन में जाए और यूज दिस साउंड करे। इससे आपके फ़ोन में एक जादू